चौधरी गोट फार्म विच इज़ एट मड आइलैंड इन मुंबई। मैं मड आइलैंड में हूँ चौधरी गोट फार्म पे। सलमान, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सलमान का जो फार्म है स्पेशलाइजेज इन लॉजिंग एंड बोर्डिंग ऑफ गोट्स। सो सलमान, पलाई रेट क्या है अपनी? पलाई भाई अंडुल बकरों की 3,000 रुपये, खस्सी की भी 3,000 रुपये। लेकिन कुछ डिस्काउंट है ये? हाँ, मुझसे बकरे अगर खरीदोगे आप तो कोई भी बकरा हो मैं 2,500 रुपये पलाई लूँगा। जनरली होता है क्या अभी इस वीडियो की सीरीज में? नहीं, ये वीडियो की सीरीज में भाई। हाँ, ये वीडियो की सीरीज में 2,500 पलाई जो है वो सिर्फ ईद तक की, ईद तक की और 2021 की। हाँ, 2020 बकरा ईद तक की। ठीक है, नंबर क्या है आपका? 9167 887837। ठीक है, माशाल्लाह बहुत अच्छा कोटा है, और मुझे ऐसा लगा कारोली जैसा है, बट आपने बोला कारोली नहीं है ये। कारोली नहीं है भाई, कारोली नहीं है ये। माशाल्लाह अच्छा बकरा है, लंबे कान है, बहुत लंबे कान है। हाँ, बहुत लंबे कान है, और साइज भी माशाल्लाह बहुत अच्छी है। गला पट्टी भी आपके सामने देखो कितनी बड़ी गला पट्टी है भाई, और सिंग भी वैसी घुमावदार है। सिंग डैमेज नहीं है बिल्कुल? बिल्कुल भी नहीं भाई फात भाई, एकदम परफेक्ट है। कितने दांत होगा सलमान ये? 6 दांत भाई। 6 दांत है। हाँ। सलमान की मशीन अभी थोड़ी चार्ज हो गई है, हम लोग वजन नहीं करा सकते, पर अप्रोक्सीमेट वेट सलमान आपके हिसाब से कितना होगा? 80-85 kg होगा। 85 kg आई थिंक, विच इज अ फेयर इनफ एस्टिमेट। नॉनदलेस अगर आपको लेना भी है तो सलमान आपको वजन करा के देगा। वजन करा के देगा भाई। हाँ, 1 घंटे में हो जाएगा रेडी। सलमान, कितना मांग रहे हो आप इसका? भाई 55,000 मांग रहा हूँ। सलमान, 55,000 फॉर 80 किलो के बकरे का। हाँ, ठीक है। अब कितने महीने की पलाई जोड़ो आप? 4 अप्रैल, मई, जून, 10,000। 10,000। तो 65,000 अगर कोई 55,000 में लेता है तो 65,000 में कितने किलो का मिलेगा उनको ईद के टाइम पे बकरा? भाई बकरा खाने के ऊपर डिपेंड करता है, बकरा कितना खाता है और कैसा बनता है। कितने समय से आपके पास है, कितना किलो चढ़ रहा है? मेरे पास ये हो गया है भाई 4 महीने हो गए। 4 महीने। और कितना किलो चढ़ रहा है? 4 महीने पहले ये बकरा 62 kg पे था। 62 पे था? हाँ, 62 पे। तो आई थिंक ऑन एन एवरेज 5 kg पर मंथ। हाँ, 5 kg पर मंथ भाई। 100 का टारगेट रख सकते हैं? हाँ, इंशाल्लाह भाई 100 तो आराम से आएगा, क्योंकि बकरे की हाँ फ्रेम इसकी, वही मैं बता रहा हूँ, इसकी बकरे की लेंथ आप देखो, बकरा खाली है भाई अभी पूरा। बकरे की लेंथ वेंथ देखो आप, बहुत अच्छा है। फ्रेम रेम साइज हाइट हर एक चीज का परफेक्ट है बकरा। सलमान, अल्हम्दुलिल्लाह अपना मैं वो वाले भाड़े पे गया था। हाँ हाँ, पूरा फुल है। फुल है भाई। पलाई की रखोगे आप फिर बकरे? भाई मसला ऐसा है, इसके लिए मैंने बोला ना कि मुझसे बकरे खरीदोगे तो ही अभी फिलहाल मैं पलाई पे रखूंगा। सलमान, आपको नहीं लगता आपको थोड़ा एक्सपांड करना चाहिए, कोई बड़ी जगह लेना चाहिए? बिकॉज आई थिंक इट्स हाई टाइम, क्योंकि अल्हम्दुलिल्लाह इतने बकरे आ रहे हैं अपने पास पलाई भाई। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का एहसान है, अभी फिलहाल मेरे पास 210 बकरे हैं पलाई पे। और बस भाई मेरा मसला ऐसा है कि मेरे को ज़्यादा लालच नहीं है। मैं जितना मेहनत कर सकता हूँ, मैं जितना देख सकता हूँ अपनी आंखों से ना, मैं उतना ही काम करूँगा। ओके। हाँ, क्योंकि मैं रोज़ यहाँ पे रहता हूँ, और उसके बाद में अगर मैं दूर लेता हूँ, बहुत डेंजर है भाई। डेंजर है? नहीं बाबा नहीं, बहुत डेंजर बकरा है। हाँ, तो सलमान ऑन एन एवरेज 100 बकरों के लिए आपको कितना स्टाफ चाहिए? भाई 200 बकरे मेरे पास 4 स्टाफ है, और एक मैं हूँ और मेरे अब्बा है। क्योंकि अंडुल बकरे हैं, एक बंदे को इंडिविजुअल बाल्टी लेके आके पानी पिलाना पड़ता होगा। हाँ हाँ भाई। और 200 बकरे यानी उसमें से कितने अंडुल है? 200 बकरों में से भाई 110 अंडुल तो सब है। सब अंडुल है? सब अंडुल है, लेकिन कुछ बकरे केजीज में जो है वो अभी फिलहाल 19 बकरे केजीज में, और मेरे पास और भी बकरे हैं जो बचपन से मेरे यहाँ पे बड़े हुए, तो वो ये सब एक साथ रहते हैं। कितना समय लगता होगा पानी वानी पिलाने के लिए? तो स्टाफ कम नहीं पड़ता आपको? 4 स्टाफ है। नहीं, 1 घंटा लगता है। हाँ, 1 घंटा सुबह, 1 घंटा शाम में पानी पिलाने के लिए। चलिए, माशाल्लाह बकरा तो बहुत अच्छा है। 55,000 रुपए नेगोशिएबल है ना आपका? हाँ, थोड़ा बहुत नेगोशिएबल है फात भाई। बकरा आज के टाइम पे आपको मालूम है कोटा की क्या प्राइस चालू है, और ऐसे बकरे तो लोग कुछ भी मांग रहे हैं। मैंने भी आपके अंदर कॉम्पिटिटिव स्पिरिट आई, क्योंकि पहले फार्म्स कम थे। हाँ, अल्हम्दुलिल्लाह फार्म्स बहुत माशाल्लाह भाई, ज़्यादा अंडुल बकरे में ही स्पेशलाइज करते हैं। सो व्हाट डू यू थिंक ऑफ कंपटीशन? भाई कंपटीशन, मेरा मसला ऐसा है कि मैं दूसरों से नहीं कंपटीशन करता हूँ, मेरी कंपटीशन खुद से।
और जब खुद से कंपटीशन करोगे या तो जीतोगे या तो सीखोगे, हारोगे कभी नहीं। बिल्कुल बिल्कुल। तो वो हिसाब से फिर मैं लास्ट ईयर 110 115 केजी तक बकरे लेके गया था। इंशाल्लाह ये साल आप देखना है 125 केजी के अंडुल कोटा। कितने किलो पे था लास्ट टाइम? हेवीएस्ट वही था? नहीं, अरसलान नहीं हैवीएस्ट था, अपना शहजादा। हाँ, 115 किलो पे था। वाइट था, वो भी बहुत अच्छा था माशाल्लाह। बहुत अच्छा बकरा था, वो भी 110 किलो पे था। वो है अभी अपने पास? नहीं है अभी नहीं। ओके ठीक है, चलिए ये जो बकरा है अगर जिस किसी को भी लेना है सलमान से संपर्क करें। सलमान आपका नंबर? 9167887837। सो फाइनली मशीन चल रही है एंड अल्हम्दुलिल्लाह। तो सलमान एम्प्टी स्टमक 92.5 है माशाल्लाह, नॉट बैड एट ऑल। 92.5, सो ये गेटिंग 92.5 kg गोट आपको 55,000 में मिल रहा है, विच इज़ नॉट अ बैड डील। एग्रेशन है, ब्यूटी है, सिंग है, रुबाबदार है एंड बनने वाली चीज़ है। फ्रेम भी बहुत अच्छा है, बहुत बड़ा। आई थिंक इट्स अ स्टील। आई मीन यू मस्ट बाइट, ऑब्वियसली कंसेशन कर लेगा ये डिस्काउंट। एंड ये बकरा अगर आप लेके पलाई पे रखते हो तो ये एडवांटेज ये है कि सलमान सिर्फ आपको 2,500 चार्ज करेगा, 3,000 नहीं चार्ज करेगा। वैक्सीनेशन भी एक्स्ट्रा नहीं करेगा, कुछ नहीं। आपको ट्रांसपोर्टेशन भी नहीं देना है, लेके बस यहीं रखना है सीधा सीधा। और बनने वाली चीज़ है, डेफिनेटली 100 के ऊपर तो वी कैन एक्सपेक्ट, है ना? हाँ सही। चलिए बहुत बहुत शुक्रिया।